ये है मीठा अनार। ठीक है, और आप यूँ आ जाएंगे तो ये है जापानी फल जिसे हम लोग कहते हैं। ये आज से कोई 10-12 नहीं, उससे भी ज़्यादा 15 साल कबल ये छोटा सा पेड़ लगाया था जो अब इतना बड़ा हो गया है। और ये अनार का दरख्त भी काफ़ी छोटा था, अब माशाल्लाह काफ़ी फैल गया है।